प्लीज़ मेरी बात गौर से सुनें। अगर आपके पास LG, सैमसंग, वर्लपूल, गोदरेज, हायर का फ्रीज़ है, अगर उससे पानी टपकता है, अगर आपका फ्रीज़ कम वोल्टेज पे नहीं चल पाता है, आपका फ्रीज़ हीट करता है, आपका फ्रीज़ ज़्यादा बिल खाता है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सब के लिए एक लॉन्ग वीडियो, ऐसा क्यों होता है इसके लिए लॉन्ग वीडियो डालेंगे। और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको फ्रीज़ में क्या प्रॉब्लम आता है ताकि उस पर हम वीडियो बना सकें। और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लाइक करें, और चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और लाइक ज़रूर करें।